हाय गाइस, आज हम बना रहे हैं हल्दी वाला दूध। तो इसके लिए हमने यहाँ लिए है 1 मेजरिंग कप मिल्क। इसमें हम डालेंगे 2 टेबलस्पून वाटर, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1/8 टीस्पून सिनेमन पाउडर, हाफ टी स्पून चॉप्ड जिंजर, 1/8 टीस्पून इलायची पाउडर, 7 to 8 strands of saffron, 1 pinch freshly crushed black pepper, 1.5 टीस्पून जैगरी। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हमें इसे मीडियम फ्लेम पर पकाना है। एक बॉईल आने के बाद हम फ्लेम को स्लो करेंगे और इसे 5 से 7 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे पकने देंगे। हल्दी वाला दूध रेडी है। इसे हम स्ट्रेन करेंगे और इसे स्लाइस्ड आलमंड्स के साथ सर्व करेंगे।